आज हम आपको, इसे हरीरा भी कहते हैं और इसे अछवानी भी कहते हैं। ये जाड़ों में बहुत फ़ायदेमंद होती है और जब जश्खाना होता है उसमें भी खिलाते हैं, बहुत ताकतवर होते हैं। हमें आज इसके लिए सामान की क्या क्या ज़रूरत पड़ेगी देखिए। ये है काजू, ये है पांचों मगज, किशमिश, चिरौंजी, बादाम और ये है ज़ीरा और ये नारियल है। नारियल को हम थोड़ी देर पहले एक नारियल को भिगो देते हैं। और ये मखाने हैं और ये है गुड़। गुड़ की जगह आप शक्कर भी डाल सकते हैं और गुड़ भी डाल सकते हैं और मीठा अपने हिसाब से रख सकते हैं। उस नारियल को मिक्सी में हम नारियल को डाल देंगे, भीगे हुए को, इस तरीके से। और हमें बादाम वगैरह, देखिए ये देखिए काजू, थोड़ा ज़ीरा, ये सारी चीज़ों को पीस लेंगे हम। इसमें थोड़ा पानी डालिए इस तरीके से और इसको मिक्सी को चला लीजिए दरदरा। थोड़ा देसी घी डालें आप। देसी घी डालें आप। थोड़ा सा जीरा डालें इस तरीके से, जीरा हो जाए। जीरा हो जाए उसके बाद आप इसको डालें। बहुत आसान है बनाना, इस तरीके से आप इसको करें। इसमें मखाने डालने हैं आप, मखाना को भी फ्राई कर लें। मखाने डाल के आप गोंद नहीं बचाया हमने थोड़ा। ये जो पीसा है आपने मिक्सी में, ये सब डाल दीजिए इसी में। खूब अच्छे से भून लीजिए इसे इस तरीके से। ये देखिए इस तरीके से। और ये बहुत फ़ायदेमंद होता है सर्दियों में ख़ास तौर से। इसमें आप मीठा जिस हिसाब से चाहें डाल सकते हैं, जितना मीठा खाना चाहते हैं। शक्कर भी डाल सकते हैं और गुड़ भी डाल सकते हैं। अभी सर्दी का टाइम चल रहा है तो गुड़ ज़्यादा लोग पसंद करते हैं, तो इसकी वजह से मैंने गुड़ डाला है। ये आपका बन के तैयार हो चुका है। कितना लजीज बन के तैयार हुआ है। ये सर्दियों में बहुत फ़ायदेमंद है। ये आप बनाएं अपने घर, आपको पसंद आए तो मेरी रेसिपी को सब्सक्राइब करें।